मुझे ढेर सारा काम है, फटाफट से सबसे पहले सुबह उठी, मैंने कॉफ़ी पिया क्योंकि कॉफ़ी पीने से एनर्जी फ़ील होती है। रेडी हुई और मैं निकल गई कुछ सामान के लिए। यहाँ पर एक छोटा-सा मार्ट है, मैं वहाँ पे गई। यहाँ पे स्लीपर बाहर उतारनी होती है क्योंकि ये बहुत छोटा-सा मार्ट है। फटाफट से मैं गई और अपनी जितनी भी चीज़ें मुझे ज़रूरत की थी, वो सारी चीज़ें मैंने खरीदा। घर आई और जितनी चीज़ें थी वो आओ बताती हूँ। सबसे पहले मैंने खरीदा गुलाब जामुन, कैपुचिनो फ्लेवर का माल्किस बिस्किट, चॉकलेट सिरप, सम बिस्किट्स फॉर मी एंड ये गार्लिक फ्लेवर का मिक्सचर था। आई रियली लव लॉट्स ऑफ मैगी, बेसन, इनो एंड पियर साबुन। उसके बाद मैं चली गई अपनी गाड़ी बनाने क्योंकि गाड़ी में ना कुछ प्रॉब्लम आ रही थी और इसलिए मैं आज जॉब भी नहीं गई। जब मैं गई तो मैंने देखा यार इतनी धूप